तो કેમ છો મજામાં? द स्टैलियन राइडर वेलकम्स यू ऑल टू दी चैनल। और आज मैं आपको एक इंटरेस्टिंग कहानी बताऊंगा। ये कहानी है एक बाइक राइड के बारे में। ये कहानी है दो दोस्तों के बारे में। दो दोस्त जिनको बाइक पे ट्रिप करने का बड़ा ही मज़ा आता है। तो क्या किया उन दो दोस्तों ने, निकल गए कहीं दूर। अरे भाई रुक जाओ, बाइक पे लंबा जाने से पहले कुछ प्रिपरेशंस करनी पड़ती है। तो देख लो क्या थी मेरी प्री राइड प्रिपरेशंस, देख लो। तो अभी थोड़ा राइड के बारे में बात कर लेते हैं। मैं गया था 25 दिसंबर 2019 को लोनावाला अहमदाबाद से है कुछ 600 किलोमीटर्स एंड वो 12 घंटे लेता है अकॉर्डिंग टू गूगल मैप्स, विच इज़ मोस्टली नॉट पॉसिबल। अगर आप नॉन स्टॉप जाओ तो पॉसिबल है, वरना ब्रेक्स लेके 13 से 14 घंटा हो ही जाता है। और मेरा जो रूट था वो था अहमदाबाद से बड़ौदा से सूरत से वापी, और वापी क्रॉस करने के बाद गुजरात बॉर्डर क्रॉस हो जाती है। बाद में महाराष्ट्र में वही थाने, नवी मुंबई, और ऐसे करते करते लोनावाला। और हम 3 नाइट के लिए रुके थे लोनावाला में। तो ऑब्वियसली मेरा कुछ लगेज होगा, तो आप देख लो मैंने क्या क्या पैक किया था लगेज में, देख लो। तो ये मेन बैग और ये टैंक बैग, इसमें बंजी कॉर्ड्स है। तो जहाँ तक मुझे पता है मेरी जितनी भी ऑडियंस है 90% वो इतना राइडिंग सेंट्रिक नहीं है, राइडिंग के बारे में नॉलेज नहीं है। तो अभी आपको क्वेश्चन होगा ही, जो आपने देखी मेरी बैग, वो हम बाइक पे ले कैसे जाते हैं, तो देख लो। तो जो बैग होती है तो वो बाइक के रियर सीट पे ही माउंट होती है, वो बंजी कॉर्ड से माउंट होती है, बंजी कॉर्ड। तो अभी आप फटाफट से देख लो कि मैंने बाइक पे कैसे माउंट की थी वो बैग, लेकिन फटाफट। तो बाइक पे बैग माउंट होने के बाद मैं तैयार हो गया और बाद में निकला। 2:30 बजे रात के निकल गया, 3 बजे राइड आउट था। और हमारा जो स्टार्टिंग पॉइंट था वो था नारोल सर्कल, वहाँ पे मुझे मेरा दोस्त मिलने वाला था। तो देख लो अभी आप वो भी देख लो। फोटो ले जा, ए व्लॉगिंग चल। निकल दोनों माइक्स इधर अच्छी लग रही है। ऑल सेट टू लीव। और ये भाई भी व्लॉग करने वाले। सो आई एम गोइंग विद दिस गाय आनंद। Of course, it's pleasure to ride with Midset because he is very careful while riding. Thank you bro. So let's now just go. तो रीच्ड ओवर हियर होटल समथिंग। बस कितने किलोमीटर हुए। तो यहाँ तो ठंडी है काफ़ी है। बीच में मैंने ये बैलक्लावा निकाला था, ठंडा पवन मुंह पे आ रहा था। और इन भाई साहब को तो कुछ अलग ही लेवल की ठंड लग गई है। ये हीटर है, ये हमारा देसी हीटर है, देसी हीटर। ये इंजन के ऊपर हाथ रख रहा है। हेलो फ्रेंड्स, हाथ गरम कर लो। ले इतनी सारी ठंड लग गई। बहुत लगे। अभी तो बता रहा है अब 2 बजे पहुँचोगे लोनावाला। 2 बजे पहुँचना है ना लोनावाला, निकलते हैं। चलो। तो ऐसे ही मस्ती करते करते जा रहे थे, किलोमीटर्स पे किलोमीटर्स करते जा रहे थे। और बाद में हमने हमारा फर्स्ट चाय ब्रेक लिया और वहाँ पे हो गई मेरे बाइक में एक छोटी सी प्रॉब्लम।
तो यहाँ पे हमारे मीत भाई की बाइक की बैटरी जो है डाउन हो चुकी है और हम यहाँ पे धक्का लगा के स्टार्ट करेंगे। सेकंड में तो यहाँ पे आनंद मेरी बाइक को धक्का दे रहा था, एज यू कैन सी, और बाइक तो स्टार्ट हुई नहीं। बोरे फरी थी मारी दो। और मेरे को ये इश्यू लग ही रहा था, पता नहीं है हॉर्न की वजह से हो रहा है, मेरे को लग रहा है इसका रिले जो होता है हॉर्न का वो शायद पता नहीं निकल गया है, नहीं काम कर रहा है। हॉर्न में कभी कभी प्रेस करता था तब बज नहीं रहा था, वो भी बैटरी मतलब बैटरी का कोई इश्यू है, सेल्फ नहीं लग रहा था अभी। ना तो इस बाइक में अभी किक होती है ना में इंस्टेंट होता है, पर चालू तो हो जाता है, धक्का देना पड़ता है और सेकंड में क्लच छोड़ना पड़ता है। बट लकीली एक सेल्फ जितना पावर था लास्ट में हो गया। सो नाउ आई जस्ट हैव टू टेक केयर कि मैं हॉर्न ना बजाऊँ, उससे बैटरी बहुत वो हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। सो ये सब इश्यूज़ है। फर्स्ट लॉन्ग राइड के वक्त ये हमारा इश्यू हुआ है अभी, वो मैं इश्यू सॉल्व कर दूंगा मुंबई में या फिर कहीं पे बजाज के शोरूम में, या कुछ करवाना पड़ेगा, बैटरी चार्ज करवानी पड़ेगी या देखना पड़ेगा। तो जैसे आपने देखा मैंने थोड़ी देर बाइक चलाई बिना हॉर्न बजाए और उसके बाद सेल्फ अच्छे से लगने लगा, कंसोल अच्छे से चलने लगा। तो मुझे उस वक्त लगा कि मेरा जो आफ्टर मार्केट हॉर्न है वही इश्यू कर रहा है। बट प्लीज़ नोट, मेरा आफ्टर मार्केट हॉर्न है वो रियल इश्यू नहीं था। अभी राइडर्स वही सोच रहे होंगे कि इसने चालू आफ्टर मार्केट हॉर्न डलवा दिया है इसलिए इश्यू आ रहा है, बट नहीं, इश्यू कुछ और ही था जो हमें आगे के दिनों में पता चला। सो आप आगे वाले पार्ट्स में देखोगे, सो स्टे ट्यून्ड। तो उस वक्त पर मुझे लगा कि हॉर्न नहीं बजा रहा हूँ, अच्छे से बाइक चल रही है, तो हॉर्न इश्यू है, स्टॉक हॉर्न डलवाना पड़ेगा। और मैं मुंबई तक वेट नहीं कर सकता था क्योंकि ओवरटेकिंग करने में बहुत दिक्कत आ रही थी। हॉर्न चाहिए आपको हाईवेज पे, आपको पता ही होगा राइडर्स को। तो हमने बाद में रोका गाड़ी और देखा कि नियरेस्ट लोकल गैरेज कौन सा है, तो सूरत में एक था। तो भाई अब देखो हम सूरत में हॉर्न बदलवाया, देखो। So new horn is getting installed. Yeah, करना चावी. Please do the honors. Perfect. तो ऐसी बड़ी बड़ी राइड में ऐसी छोटी छोटी चीज़ें होती रहती है, हमें सॉल्यूशन लाके आगे बढ़ना चाहिए। प्रॉब्लम्स तो हर किसी के लाइफ में होते हैं। चलो, हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। आपका नाम क्या है? दिलीप भाई। और सुबह सुबह ये काम आ गए, आप बहुत काम आई है भाई हमको, थैंक यू। ये नहीं होता तो हमारी राइड रुक जाती। तो अभी सब आपने देखा, सूरत से हम निकल गए। सूरत में मेरा हॉर्न मैंने फिक्स करवा दिया, स्टॉक लगवा दिया है। एंड अभी तो बस ब्रेकफास्ट बाकी था तो वो करना है। होटल तोरण करके कुछ है, सूरत निकलते ही सामने एक होटल दिखी और हम भूखे थे पूरे रात के, तो अभी प्रॉपर ब्रेकफास्ट लेंगे। मैं व्लॉग कर रहा हूँ, थोड़ा फ़ोटो शूट करेंगे और फिर हम निकलेंगे। और अभी प्लान तो ये है कि अभी टाइम बहुत बिगड़ गया है, 1-1.5 घंटा बिगड़ गया था। तो अभी मैं व्लॉग डायरेक्ट गुजरात क्रॉस करने के बाद ही करूँगा, मोटो व्लॉग। बाकी तो ये सब चीज़ है। ओके, पेट्रोल पूरा के फुल ब्रेक करके। और देखो लेफ्ट साइड देखो यार, व्हाट अ व्यू। क्या है, इतने सारे फॉरेस्ट, इतने सारे ट्रीज। मज़ा आ रही है यार, इट्स लाइक ऑसम एटमॉस्फेयर राइट नाउ। राइडिंग, आई डोंट फील लाइक आई एम राइडिंग इन इंडिया। इट्स सो ब्यूटीफुल। Look at the empty roads, man. Look at the sides. I just love highways. ये हाईवेज की देखो बात। एक बार है ना गाड़ी, हाँ जिनको पसंद है, एक बार है ना गाड़ी भी लेके आओ तो उसके विंडोज ओपन करो
और ये फ्रेश है, ये इन्वायरमेंट, ये एटमॉस्फेयर का फील लो। अभी लोनावाला 187 किलोमीटर्स बाकी है, सो 110 होगा मुंबई एंड देन इट विल बी लोनावाला। So finally we are now climbing the ghats. ये steep slopes आने लग गए, इससे पता चल रहा है। इस साइड रेलिंग है, so इतना अनसेफ नहीं है। Beware of downcoming vehicles. Residential zone ahead. You have to keep high beam on. रात को घाट्स चढ़ते वक्त या उतरते वक्त एक एडवांटेज क्या रहता है पता है? इट्स नाइट, सो सामने से कौन आ रहा है ना वो जल्दी पता चलेगा कंपेयर टू डे, बिकॉज उसकी लाइट्स है, उसकी हेडलाइट्स है। देखो अभी कोई आ नहीं रहा, वैसे पता चल जाता है। ओह माय गॉड, रात होने वाली है। इट्स गेटिंग डार्क एंड डार्क ईच एंड एवरी सेकेंड नाउ, and I can't imagine myself at here. First it's steep, huh? This one is steep. थर्ड गियर पे तो चढ़ेगा ही नहीं बाइक। मैंने अब बुक किया हुआ है ना, इसलिए थोड़ा आइडिया है कि अप हिल एंड डाउन हिल राइड कैसे करते हैं, वरना अभी तो ये नाइट हो गई है। वाओ मैन, आई एम सो डैम, लाइक आई जस्ट कांट एक्सप्रेस माय फीलिंग्स। रात को मैं घाट्स कर रहा हूँ, या दिस इज सच एन ऑसम व्यूज, रात को घाट्स। एंड इट्स अ टनल गाइस, टनल देखो। It's a big tunnel. 1, 2, 3 lanes. It has 3 lanes. Let's rev. लोनावाला एग्जिट 600 मीटर, सॉरी अभी दिमाग काम करना बंद हो गया है नहीं थोड़ा। तो लेफ़्ट साइड एग्जिट है फॉर खंडाला एंड लोनावाला। आई थिंक वी हैव टू टेक दैट ओनली, टेक दैट एग्जिट, अदरवाइज सीधा हम पुणे चले जाएंगे। हमें ये खंडाला लोनावाला एग्जिट लेना है, 300 मीटर्स। वेलकम टू लोनावाला। तो ऐसे करते करते हम लोनावाला पहुंच गए। हम अप्रॉक्सीमेटली 6:37 शाम को पहुंचे और निकले थे रात को 3 बजे। सो अप्रॉक्सीमेटली 15 से 16 घंटा हो गया, और बीच में 2 घंटे भी बिगड़ गए थे वो इशू फिक्स करने में, और आके तो बहुत थक गए थे, तो वीडियो उधर एंड भी नहीं किया। सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो गाइज। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, and if you loved any single frame of this video, then share this video and subscribe to this channel and press the bell icon to watch more content like this. Bye bye. लोनावाला ही घूम लेते हैं पूरा, बट इधर कच्चा रास्ता, कच्चा वो बहुत बुरी चीज़ है। कोई बात नहीं, स्ट्रगल इज़ रियल। फ्री है, हाँ, अंदर भी